के झटके महसूस किए गए हैं। 4.9 शिद्दत का ये जलजला बताया जाता है। बलूचिस्तान के इलाके बेला में इस वक्त 9 जख्मी जो है वो अस्पतालों में लाए गए हैं और मुताबिक इमारतें भी मुनहदिम हुई हैं। लाहौर इस्लामाबाद में भी जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। बलूचिस्तान में बेला का इलाका है जहाँ पर 4.9 शिद्दत का ये जलजला बताया जाता है। जी हाँ, आप देख सकते हैं ये मनाजिर सुप्रीम कोर्ट के बाहर के मनाजिर है इस्लामाबाद में, जहाँ पर जलजले के झटके महसूस होने के बाद लोग खौफ के मारे इमारत से बाहर आ गए हैं। लाहौर और इस्लामाबाद में भी जलजले के झटके महसूस किए गए। इससे पहले हम आपको अपडेट कर रहे थे बलूचिस्तान से, जहाँ पर शहर और गेटो नवाब में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। पिशावर